वेलकम टू माय इलेक्ट्रॉनिक फैक्ट चैनल। जियो फ़ोन का जो चार्जिंग पिन होता है उसको चेंज करें सिर्फ शोल्डर की सहायता से। पहले शोल्डर से पिन को उखाड़ेंगे और बाद में डिशोल्डर वायर से साफ करेंगे। उसके बाद न्यू पिन बैठाएंगे और सबसे पहले पीछे से सोल्डिंग करेंगे। उसके बाद सब पॉइंट सोल्डिंग करेंगे अच्छा से। उसके बाद चार्ज बंद कर देंगे।